ये देखो तड़प रहा है यार, मुझे फटाफट इसको ना बाहर निकालना पड़ेगा। यार देखो ये बेचारे को क्या हुआ, आंखें दोनों इसकी बंद हुई हैं और सांस ले जा रहा है जोर जोर से। एक मिनट में जरा इसे नीचे छोड़ता हूँ, ये उड़ेगा नहीं उड़ेगा। ये देखो अपना धागा खोलने की कोशिश कर रहा है, पाँव में लपेटा गया धागा इसके। वो इधर किधर जा रहा है, इधर इधर इधर। ये धागा भी नहीं, पूरी डोर लपेटी गई इसके पाँव पे यार। ये लो जी, ये खुल गया यार। ये देखो बिल्कुल बेचारा ना दर्द से ना कैसे, ये इसकी आवाज तो निकल नहीं रही है लेकिन इसे दर्द बहुत ज्यादा हो रहा है। ठीक हो गया, थोड़ा सा आगे पीछे लगा दो ऐसे। अभी मैं इसको छोड़ने लगा हूँ पिंजरे के अंदर। चल चल चल।